चलेगा तो ठीक है। आपका मोबाइल में सपोर्ट नहीं कर रहा है पिन। 150 रुपया लगेगा, चेंज कर दें। सेठ जी, आपका सेट तो पूरा सफरचट हो गया है, 2000 में बेचिएगा। गुरुजी, आपका नाम क्या है? चंदन पांडे। एड्रेस शेखपुरा जिला। चाचा, आप हड़बड़ाइए मत, आपका मदरबोर्ड खराब है, ठीक है? बैठिए, हम बना कर देते हैं। आपका कौन सा कवर है? ओप्पो F15। पकड़िए। कितना? 80 रुपया। पैसा कर लेंगे। नहीं, उधार नहीं होगा, फोन पे कर दीजिए। कल ले लीजिए। नहीं, फोन पे करिए, उधार नहीं होगा। पहले आपका माइक्रोस्कोप से चेक कर लेते हैं क्या दिक्कत है, ठीक है? इसमें CPU रिवॉल्विंग होगा, 1000 रुपया लगेगा। कल से बेटा को भेज दीजिएगा, सिखा देगा मोबाइल बनाने। पहले आपका मोबाइल हिट करके देखते हैं, उसके बाद पता चलेगा। हेलो, हाँ, सॉफ्टवेयर चढ़ाते हैं। कौन सा सेट है? सैमसंग। 250 रुपया लगेगा, ठीक है? सुबह आ जाइएगा। इसका बैक पैनल अभी नहीं मिल रहा है, पटना से मंगवाना पड़ेगा। पैसा जमा कर दीजिए।